आखिर ट्रेन के इंजन में ऐसी कौन सी डिवाइस लगी रहती है जो लोको पायलट के सो जाने पे तुरंत ब्रेक लगा देता है? और तो और इस डिवाइस को कैसे पता लगता है कि लोको पायलट सो गया है, अब ब्रेक लगाया जाए? तो चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, हर ट्रेन में 2 ड्राइवर होते हैं। अगर इनमें से किसी एक को नींद आ जाए तो दूसरा लोको पायलट उसे जगा देता है, लेकिन बाई चांस अगर दोनों को नींद आ गई तब क्या होगा? इसके लिए ट्रेन में एक डिवाइस लगा रहता है, अलर्टर। ट्रेन चलाते समय लोको पायलट को हर कुछ देर में स्पीड कम ज्यादा करना पड़ता है और इसके अलावा समय समय पर हॉर्न भी बजाना होता है। ऐसे में अगर ट्रेन का ड्राइवर 60 सेकंड तक कोई मूवमेंट न करे तो ट्रेन में लगा डिवाइस एक्टिव होकर अलार्म बजाने लगता है, जिस पर ड्राइवर को 17 सेकंड में रिस्पॉन्स देना होता है। अगर ड्राइवर रिस्पॉन्स नहीं देता है तो अगले 17 सेकंड के अंदर ट्रेन में खुद ब्रेक लग जाता है, जिससे ट्रेन हादसे से